नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज कुमार आज फिर आपके सामने लेकर आए एक जेब्रोनिक्स का टावर है। ये जेब्रोनिक्स कंपनी का है, आप देख पा रहे हो। और ये जो बड़ा टावर होता है भाइयों, वो टावर है, आप देख पा रहे हो। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है कि जैसे जैसे हम बजा रहे हैं और इसमें साउंड दे रहे हैं तो इसमें खर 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 के और आवाज़ मतलब बंद हो जाती है, चली जाती है। ऐसी कुछ प्रॉब्लम कर रही है। तो दोस्तों इसमें क्या होने वाला है और क्या है आज इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसका जो ये सेकंड टावर है, क्योंकि इसमें तो कुछ होता ही नहीं है, मैंने पहले भी वीडियो में बता रखा। तो इसमें तो क्योंकि कॉलम ही होता है, तो इसके हम हटा देंगे और बाकी जो इसमें है अभी इस खोल के और फिर आपको दिखाएंगे कि क्या है क्या नहीं इसमें। तो हम इसके पेज खोल लेते हैं और दोस्तों वीडियो देखते रहें आखिरी तक। और जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जल्दी से। आप देख पा रहे हैं इसमें इस तरह से मतलब आवाज़ ये सरसराहट बन जाती है। तो ये इसमें प्रॉब्लम है। तो इसमें क्या होगा क्या निकल सकता है अभी कुछ पता नहीं है, हम भी अब खोलेंगे इसको और देख के बताएंगे। तो जो कुछ होगा वो आपको ज़रूर शेयर किया जाएगा। तो दोस्तों जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, रिक्वेस्ट है उनसे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आती आपको मिलती रहे। तो और उसके बाद देखते हैं भाई, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर ही दोगे आप, और नहीं तो कोई बात ही नहीं भाई। तो अभी तो दोस्तों हमने इसके पेज खोल लिए हैं और अब इसको हम दिखाते हैं आपको थोड़ा सा निकाल के। तो इसमें जो ये कार्ड है ये आप देख पा रहे चिप आईसी वाला कार्ड है सारा। और इसमें आईसी मतलब वो 20-30 आईसी नहीं होती। तो इसमें ट्रांजिस्टर का सर्किट है दिया हुआ जो मॉसफेट की तरह है। ये ट्रांजिस्टर इसमें कौन सा नंबर लग रहा होगा वो बात की बात है, देख लेंगे। लेकिन अभी इसमें क्या हो सकता है, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा। एक तो ये लंबा इतना है ना कि काउंटर से भी और जा रहा है, तो काउंटर पे भी नहीं बात बन रही इसकी। तो दोस्तों खैर कोई बात नहीं, क्योंकि लंबा ज़्यादा है तो काउंटर से बाहर जा रहा है, ये ओवर है हमारा। तो दोस्तों सबसे पहले तो इसमें क्या है कि देखो, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे तो ये पॉइंट है कुछ जो इसकी सप्लाई में, ट्रांजिस्टर इधर सप्लाई में काम है। तो ये कुछ ड्राई लग रहे हैं जो ये कंडेंसर वगैरह फ़िल्टर हैं। देखो जैसे कि ये पॉइंट है मेरे को एक ये लिख रहे हैं ड्राई। तो सबसे पहले तो हम इसमें रिसोल्ड कर लेंगे इसको और हो सकता है हमारा फॉल्ट इसी से दूर हो जाए, क्योंकि आईसी वगैरह का तुम्हें पता है ये तो रिपेयर होता नहीं है, कार्ड है। क्योंकि अगर साउंड नहीं आती तो कोई सा ये मॉसफेट या ट्रांजिस्टर चेक करने होते, लेकिन साउंड दोनों साइड में आ रही है तो मतलब कभी कभार सरसराहट करने लगता है। तो जैसे फ़िल्टर ख़राब होता है ना, तो ये जो है सोल्डिंग हम केवल इसकी करेंगे, रीसोल्ड करेंगे और उसके बाद हम इसको चेक करके बताएंगे कि प्रॉब्लम है या नहीं है। तो अभी पहले हम इसको सोल्ड कर लेते हैं। तो भाइयों जैसे कि ये पॉइंट मैंने बताई जो इसमें ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, इन पे भी आपको ये हल्की सी मतलब पेस्ट मार के और फिर रिसोल्व करने होते हैं। जो पॉइंट हीट दिखते हैं या जो भी मोटे पॉइंट आपको लगता है कि हाँ भी यहाँ से हो सकता है या हल्का से भी गर्म से दिखता है, तो वो सब मेन पॉइंट जो है उनको केवल जैसे ट्रांजिस्टर हैं सारों, इन पर हल्का सा पेस्ट लगा दिया, यहाँ पे पेस्ट मार दिया मैंने और अब इनको सोल्डर ले गए तो रिसोल्व कर देंगे एक बार पॉइंट को सभी को। तो क्योंकि इस तरह के कार्डों में कोई वैसा बड़ा फॉल्ट आता नहीं है जल्दी से, और अगर फॉल्ट वैसा होता तो या तो साउंड नहीं आती, लेकिन इस साउंड में मतलब आप देख ही पा रहे थे हमिंग बनती थी सरसराहट की। तो अभी जो भी है क्या हो सकता है, वैसे फॉल्ट दूर हो जाना चाहिए हमारे रिसोल्ट से ही, क्योंकि पहले भी हमने किया है कई बार तो हो जाते हैं। बाकी तो अभी देखते हैं फिर करके। तो मैं सभी पॉइंटों को एक बार रिसोल्ट कर लेता हूँ भाइयों, क्योंकि वीडियो में तो सारा दिखाना टाइम लगेगा। अभी कम से कम सारे पॉइंट रिसोल्व करने हैं, तो मैं फिर रिसोल्व करके फिर देखते हैं। तो दोस्तों हमने रिसोल्व कर दिया है ये, और अब हम इसको एक बार ऑन करके देखते हैं कि हमारा फॉल्ट दूर हुआ है नहीं हुआ। सबसे पहले तो हम इसको ऐसे ही चला लेंगे स्टैंड बाय।
दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हैं, जो पहले इसमें प्रॉब्लम थी वो, हालांकि जो खरखराट खरखरा आ रही थी वो अभी नहीं आ रही है। और गाना कोई ढंग का चलाना, कोई म्यूजिक से का हो तो। लोडी चलाता हूँ, डीजे चले। हाँ, डीजे रिमिक्स सॉन्ग गाना रख दो। रोक रखा है। कौन सा चलाऊँ? कोई सही चला दे। धर्मेंद्र का। चला दे।